यूट्यूब पर चैनल चलाता है कि नहीं? नहीं करेंगे कैमरा निकालना पता अलग से। हाँ पूरा नो बता रहा है, नो डलने कौन से ये अब के पहली तरफ भाई ना, एक 3 लग रहे हैं, एक निकलता बच्चा, एक उसमें जुड़ रहा है, एक लग रहा है। नहीं निकला सब गया और पहले तरफ जुड़ा है कहीं से सारा पहले निकलता है। एक बैंड उसका हाथ नहीं आया, पर इधर बैंड का सब कुछ चेंज कर दिया, सब कुछ ठीक कर दिया। प्रेशर का तो मैं कर दिया इसका काम। कहाँ ठीक हो रहा? ठीक हो रहा है, क्योंकि वैसे बता रहा हूँ, वैसे बात की पूरी इसकी आगे पीछे की पूरी पाइपलाइन नीलैंड में ही बात की कंपनी में, वही मांगे 18,000 रुपये गाड़ी के आगे से पीछे की पूरी। अभी रमेश जी के पास बैठा था, ठीक है यार ये मुझे यहाँ हाल का बोल रहा है। हाँ ये फोटो खींच रहे हो? हाँ वीडियो। हाँ वीडियो बना रहे हैं। अच्छा हाँ इसकी बात देखेंगे ना। हाँ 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 हाइब्रिड अच्छा हाँ हाँ करते सब कुछ हैं, नाम ले लेने का। संत तो कर ही रहा है, संत तो कल कह रहा था, कह रहा भैया से करेगा तो मैं खुद छोड़ दूंगा। हाँ हाँ वो कह रहे थे इतनी जगह में नहीं करेगा, कह रहे इस जगह से वहाँ तक यार, इसका क्या मतलब नहीं करेगा। ठीक है ले लो ले लो। ये वाले खोल के वाले तो बोल। हो गई, निकाल दे। एक लंबा बोर्ड लेकर आना। इसलिए आपने जो कल बात की थी आपको तुम्हारा भी गाड़ी यहाँ खड़ी थी, कहीं नहीं थी। मैं सुबह से गाड़ी पे 5:30 हाँ
तो लेने दे। ये वाला खोलो, ये वाला। थोड़े नहीं, ज़्यादा है, ज़्यादा नखरे है। आ रहा आ जाएगा। वही तरह की वो गोली तरह की। और दाते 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 सब गए। दानी जी, दानी जी, सारा सामान दसेगा की तरह है। दुकान से लिया उससे, दुकान से दिख रखा सामान ना, हैं? सामान दिख रखा। गाड़ी को नंबर लिख, गाड़ी नंबर लिखवा दियो, गाड़ी समझ से। अरे वो जी, ये आप बगल में तो है। अरे यार चला तो जा नहीं रहा तुम, फिर वही वगैरह। कौन सा जाता तुम उधर? यहाँ किसी के पास नहीं मिलेगा। चलो देखते हैं। बस अब क्या बोलूँ तुम्हें क्या बोलूँ अब। तुम डाल के चले जाओ, नगद पैसे ले लो, बात खत्म। तो पक्का बताना आ जाओगे तो, हैं? पक्का बोलो आ जाओगे तो। ना ना ना, अभी रात में 9-8 बजे गाड़ी जानी है। हाँ जी, 14 टेरा है। हाँ, बोल दो मंगल के पास खड़ी। मंगल के पास खड़ी है। हैं? ये निकलना जावे। हाँ निकल जाएगी। अरे यार चुको चुको चुको। कुछ नहीं होता है। इधर वाले किधर वाले थे? इधर वाले इधर से हाँ। चलो बस। हैं? ये मेरे ने करना नहीं ना।
बहुत प्ले है, चलेगा। हम्म। एक बार अपने हाथ ढक लगा साथ गिर गया, पेट में लगा दे तो फाइट के मैच गिर गया नीचे। क्या कर गया? कैसे हो वैसा कैसे इतने लगे तुम खालिस्तानी रखते पूरे एकदम क्या लगता है? खालिस्तानी। अच्छा, हाँ तो मेरे पास काम करेगा तो मैं दूंगा। हाँ तो फिर तू कैसे कह रहा है? जो लड़का था तू नहीं थे दुकान के। एक साइड का डल गया फंडेशन। हाँ एक साथ के चल बस है अब चल उठा। ठा ठा ठा। ऐसे देख के चल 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 चल। अरे सब तू चल ना।